मुझे इंस्टाग्राम पर बहुत ही विचित्र सी औरत मिली है, बहुत विचित्र औरत, जो कि एकदम से पतली सी सुई में मोटे रस्सी लगा रही है। उसे ये नहीं समझ में आ रहा है कि भाई ये मैं क्या कर रही हूँ। मेरा सिर्फ एक ही कहना है, वो भी कैरी मिनाटी की स्टाइल में गांड में डाल ले बेंचो दूसरा रस्सी को गांड में, समझी, गांड में डाल के खूब उससे कपड़े सीते रहना, खूब कपड़े सीते रहना के लौड़े।